हेलो जी एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज जो चीज़ मेरे किचन में बनने जा रही है वो है चिकन अचारी, जिसके इंग्रेडिएंट्स कुछ यूँ हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई में हम 1/3 कप के बराबर ऑयल ले लेंगे और यहाँ मैंने 3 मीडियम साइज़ की अनियंस लेके ब्लेंड कर लिया था, जिसको हम ऑयल में अच्छी तरीके से भूनेंगे जब तक कि इसका पानी ड्राई नहीं हो जाएगा और ये अनियंस अपना कलर नहीं चेंज कर लेंगी। तो हम इसको थोड़ा सा गोल्डन होने तक के लिए अच्छे से फ्राई करेंगे। अच्छा जी, तो जब अनियंस इतने ब्राउन हो जाएंगे और उनका पानी ड्राई हो जाएगा तो ये जितने टमेटोज़ हमने ब्लेंड किए थे वो सारे के सारे इस अनियन में मिक्स कर देंगे और हम इस अनियन को और इतने सारे टमाटोज़ को इतना उस वक्त तक भूनेंगे जब तक इनका पानी ड्राई नहीं हो जाएगा और ये ऑयल नहीं छोड़ देंगे। मीनवाइल यहाँ पे मैंने हाफ कप ऑफ योगर्ट लिया था, जिसको मैंने अच्छे से बीट कर लिया है। उसमें हम अपना ये अचारी मसाला, यहाँ पे मैंने शान का मसाला लिया हुआ था, वो भी मिक्स कर लेंगे और जो थोड़े से और एडिशनल मसाले डाले थे वो सारे भी इसी योगर्ट में मिक्स कर देंगे और इन सारे मसालों को योगर्ट में अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट बना लेंगे। ऐसे मतलब सारे मसालों को अच्छे से प्रॉपर मिक्स करना है। अच्छा जी, तो यहाँ पे टमेटो का काफ़ी हद तक पानी रिड्यूस हो गया है। तो उसके बाद हम ये जितना भी योगर्ट का पेस्ट था ये सारा का सारा हम अपने टमेटो के मिक्सचर में डाल देंगे। यहाँ पे मैंने ये मिक्सचर डाल दिया है। अब इस दही के पेस्ट को और टमेटोज़ को हम इतना भूनेंगे कि ये अपना ऑयल दोबारा से छोड़ दे और ये प्रॉपर्ली अच्छे से मिक्स्ड हो जाए। तो ऑलमोस्ट 2 to 5 मिनट्स के लिए भूनने के बाद इसकी कुछ शक्ल यूँ निकल के आएगी। उसके बाद वी विल ऐड आवर चिकन। ये सारा का सारा चिकन हम इस टोमेटो के मसाले में डाल देंगे और इसको उस वक्त तक भूनेंगे जब तक ये अपना कलर चेंज ना कर ले। लाइक ये अभी थोड़ा पिंकिश कलर में है, हम इसको इतना भूनेंगे कि ये चिकन वाइट कलर का हो जाए। अच्छा, अकॉर्डिंग टू मी चिकन अचारी का जो सबसे मज़ेदार इंग्रेडिएंट है वो ये चिलीज़ हैं। यहाँ मैंने चिलीज़ 8 से 9 ली हैं, जो कि मैं इसको भूनते वक्त डाल दूँगी हाफ़, मतलब 5-6 मैंने डाल दी हैं और इसको भूनना है हमें ऐसी चिलीज़ के साथ, क्योंकि जब अपनी ये चिलीज़ फ्राई होते हुए जो अरोमा छोड़ती हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। तो ये सारी ग्रीन चिलीज़ डाल के हम इसको और भूनेंगे। अच्छा, तो जब हमारा अच्छे से चिकन भुन जाएगा तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि चिकन थोड़ा कुक हो जाए और ये पानी डाल के हम इसको फिर से थोड़ा सा स्टर करके और ढक के रख देंगे। फॉर अबाउट 5 मिनट्स मैंने इसको
स्टीम में पकने के लिए रख दिया था। और जब 5 मिनट बाद जब मैंने खोला तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा था। थोड़ा बहुत पानी होगा जिसको हमें टोटली भून के ड्राई करना होगा, क्योंकि चिकन अचारी में पानी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो आप सब प्लीज़ इसको भूनिएगा बहुत फुर्सत में। अच्छा, तो यहाँ हम चेक करेंगे कि चिकन गल गया है, कुक हो गया है अच्छे से। हाँ जी, आप सब देख सकते हैं कि चिकन प्रॉपर्ली कुकड है। अब यहाँ मैंने कोरिएंडर लिया हुआ है और जो बाकी की रिमेनिंग चिलीज़ थी वो भी डाल दी जाएंगी। इसको डाल के हम दोबारा से आखिरी स्टर देंगे, प्रॉपर स्टर देंगे, ताकि सारे मसाले एक दफ़ा दोबारा से चिकन में प्रॉपर मिल जाएं। तो ये कंप्लीट हो गया है हमारा चिकन अचारी। उम्मीद है आप सबको बहुत पसंद आएगा। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, और अगर आप लोगों को और भी कुछ ट्राई करना हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। डोंट फॉरगेट टू लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब माय चैनल। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।